इन पंछियों की आवाजें बहुत ही खतरनाक हैं। सबसे पहले शू बिल जब भी अपना मुंह खोलता है तो लगता है कि कोई आतंकवादी आ गया है। नेक्स्ट लाफिंग कूकाबुरा। इसकी आवाज तो ऐसी है मानो कोई चुड़ैल हंस रही है। फाइनली लून। इसकी आवाज अगर कोई अकेले जंगल में रात को सुन ले तो सोचो उसका क्या होगा। फालतू रील देखने से अच्छा है पेज को फॉलो करो।